आपको फोटो लेना है ले लीजिएगा, राहुल जी खड़े हुए हैं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, आज अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में और हमारे मीडिया में भी बड़े खुलासे हुए हैं ये मदानी घोटाले को लेकर। इसके बारे में राहुल जी कुछ एक साल से लगातार सवाल उठा रहे हैं। इन्होंने लोकसभा में भी एक भाषण दिया था, उसकी कीमत, अरे भाई थोड़ा चुप हो जाइए प्लीज़, उसकी कीमत उनको भरपूर तरीके से चुकानी पड़ी। और आज जो खुलासे हुए हैं वो बिल्कुल साबित हो गया है कि जो सवाल राहुल जी कर रहे थे, जो सवाल कांग्रेस पार्टी ने 100 सवाल प्रधानमंत्री से पूछे, हम अडानी के हैं कौन श्रृंखला में, वो बिल्कुल साबित हो गए हैं। और आज के खुलासे के बारे में और जानकारी और अपनी टिप्पणियां राहुल जी अभी देंगे। राहुल जी, थैंक यू। थैंक यू जयराम जी। आई'ड लाइक टू वेलकम ऑल ऑफ यू हियर। आई बिलीव देयर वाज सम कंफ्यूजन अबाउट द टाइमिंग, सो आई अपोलोजाइज फॉर दैट। आई एम सॉरी यू हैड टू वेट। ऑफ कोर्स द फ्लेवर, करंट फ्लेवर इज द G20 एंड the G20 is about India's position in the world. And what is very important for a country like India is that there is a level playing field and transparency in our economic environment and with regards to the businesses that operate in our country. This morning, two prominent global financial newspapers have raised a very important question. So that's the Financial Times, and you can see right on top, Adani Group, Hidden Investors and a Secret Paper Trail. Here is another one, The Guardian, Modi linked Adani family, secretly invested in own shares, documents suggest. And the third one, wealthy Indian family with links to Modi invested in own shares. Now, these are not any random newspapers. These are newspapers that affect investment in India. They affect the perception of our country in the rest of the world. Now, there are a few questions that they are asking. These newspapers are asking. First of all, they are stating clearly that over $1 billion of money went from India, was circulated in different places and then came back to India. This is, according to them, clearly proved with documentation that they have. Right? So the question, first question arises, whose money is this? Ye kiska paisa hai? Ye Adani ji ka paisa hai? यही किसी और का पैसा है? तो दैट इज द फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन, द मास्टरमाइंड बिहाइंड दिस इज ए जेंटलमैन कॉल्ड विनोद अदानी। ही इज द ब्रदर ऑफ मिस्टर गौतम अदानी एंड देर आर टू अदर पीपल हु आर इन्वॉल्व्ड इन दिस राउंड ट्रिपिंग ऑफ मनी। वन इज अ जेंटलमैन कॉल्ड नासिर अली शबान अली एंड अनदर is a Chinese gentleman called Chang Chung Ling. So the second question arises,
why are these two foreign nationals being allowed to play with the valuation of one of the companies that controls almost all of Indian infrastructure? Who are these people? And why are they being allowed to do this? And what is the role of the brother of Mr. Adani in all this? The final point, which is a very interesting point, is that there was an investigation, evidence was given to SEBI, and SEBI gave a clean chit to Mr. Adani. And it's very interesting to note that the gentleman, the same gentleman who gave a clean chit to Mr. Adani, is today a director in NDTV. So it is very clear that there is something very wrong here. Now, we are trying to show the world that we are a transparent economy. We are trying to show the world and our businesses that India has a level playing field. The question, of course, is why is this one gentleman who is close to the Prime Minister of India allowed to move $1 billion to pump up his share price, to use that money to capture Indian assets, airports, ports? Why is there no investigation taking place? It's very important that the Prime Minister of India, Mr. Narendra Modi, clears his name and categorically explains what is going on. At the very least, a JPC should be allowed and a thorough investigation should take place. I don't understand why the Prime Minister is not forcing an investigation. Why is he quiet? Why doesn't he say that he is going to make sure that this issue is investigated and the people who are responsible are put behind bars? So these are raising, this is raising a very serious question on the Indian Prime Minister. Just before leaders of the G20 are coming here, are going to be our guests, and they are going to be asking the question, what is this special company? This company that is owned by a gentleman close to the Prime Minister, why is it that in an economy like India, this gentleman is being given a free ride? They're going to ask this question, and I think it's very important that this matter is made clear before they arrive. देखिए G20 का समय है, अलग-अलग देशों से यहाँ लीडर्स आ रहे हैं, और आज सुबह एक बहुत गंभीर मामला उठाया गया है। दो फाइनेंशियल न्यूज़पेपर्स में, दुनिया के जो मशहूर फाइनेंशियल न्यूज़पेपर्स हैं, ये गार्डियन न्यूज़पेपर है, इसमें साफ लिखा है, जो मोदी लिंक्ड अदानी फैमिली सीक्रेटली इन्वेस्टेड इन ओन शेयर्स डॉक्यूमेंट सजेस्ट, मतलब एक परिवार जो मोदी जी के बहुत करीब है, उसने अपने शेयर में अपना पैसा इन्वेस्ट किया शेयर प्राइस को इन्फ्लेट करने के लिए। दूसरा यहाँ फाइनेंशियल टाइम्स अखबार है, इसमें लिखा है हिडन इन्वेस्टर्स एंड अ सीक्रेट पेपर ट्रेल, और ये गार्डियन की अंदर का पेज है, वेल्थी इंडियन फैमिली विद लिंक्स टू मोदी इन्वेस्टेड इन ओन शेयर्स, मतलब $1 billion हिंदुस्तान से अदानी जी की कंपनी के नेटवर्क के थ्रू अलग अलग देशों में गया और फिर वापस आया, और उस पैसे से अदानी जी ने जो उनकी शेयर प्राइस थी उसको बढ़ाया, इन्फ्लेट किया, और उस फायदे से हिंदुस्तान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो अदानी जी एयरपोर्ट्स खरीद रहे हैं, पोर्ट्स खरीद रहे हैं, अभी यहां धारावी में शायद उनको बड़ा प्रोजेक्ट मिला है, तो ये सब जो हिंदुस्तान के जो एसेट्स हैं, जो पूंजी है, जो अदानी जी खरीद रहे हैं,
वो इस पैसे से शेयर प्राइस को इन्फ्लेट करके खरीद रहे हैं। तो ये सवाल इन्होंने उठाया है और उन्होंने कहा है कि उनके पास सबूत है, पेपर ट्रेल है, इंटरनल ईमेल्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं। तो सबसे पहले सवाल उठता है, ये जो पैसा यूज किया जा रहा है ये किसका है? ये अदानी जी का है या ये किसी और का है? और अगर किसी और का है तो वो किसका है? ये सबसे पहला सवाल है। दूसरा सवाल है कि इस काम को करने के लिए मास्टरमाइंड विनोद अदानी जी हैं, जो उनके भाई हैं, गौतम अदानी जी के भाई हैं, मगर उनके साथ उनके दो बिजनेस पार्टनर और हैं। एक का नाम नासिर अली अली शबान अली और दूसरा चैंग चुंग लिंग। चैंग चुंग लिंग चाइना का है। तो दूसरा सवाल यह उठता है कि जब अदानी जी हिंदुस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर खरीदे जा रहे हैं तो ये जो चाइनीज नेशनल है ये इसमें कैसे इन्वॉल्व है? इसका क्या रोल है? इसने क्या किया? ये साबित होना चाहिए। ये दूसरा सवाल। और ये जो फॉरेन नेशनल्स हैं ये हिंदुस्तान की शेयर मार्केट को कैसे मैनिपुलेट कर रहे हैं? ये सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा है? नेशनल सिक्योरिटी का मामला है। अदानी जी डिफेंस में काम करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं, एयरपोर्ट स्पोर्ट्स में काम करते हैं। तो ये जो दो फॉरेन नेशनल्स हैं, खासतौर ये जो चाइनीज आदमी है चैंग चुंग लिंग, इसका क्या रोल है? ये दूसरा सवाल। और तीसरा सवाल, जो सेबी का इन्वेस्टिगेशन हुआ था जिसने क्लीन चिट दी, जिस व्यक्ति ने इन्वेस्टिगेशन किया और जिसने क्लीन चिट दी, आज वो अदानी जी का जो चैनल है NDTV उसका डायरेक्टर है। तो मतलब ये एक नेटवर्क है। इसमें आपको इंस्टीट्यूशनल कैप्चर दिख रहा है, सेबी का चेयरमैन क्लीन चिट देता है और उसके एकदम बाद अदानी जी की कंपनी में डायरेक्टर बन जाता है। इंटरनेशनल मामला है, स्टॉक मार्केट को इन्फ्लेट किया जा रहा है और उस इन्फ्लेट करने के बाद उससे हिंदुस्तान के एसेट्स खरीदे जा रहे हैं। तो सवाल ये उठता है, इसके बारे में प्रधानमंत्री कुछ क्यों नहीं कर रहे हैं? शांत क्यों हैं? यहां पे फॉरेन न्यूज़पेपर्स ने साफ कहा है, वेल्थी इंडियन फैमिली विद लिंक्स टू मोदी। मतलब अखबार कह रहा है कि नरेंद्र मोदी जी का अदानी जी का रिश्ता है। सवाल उठता है, क्या रिश्ता है? और ये जो एजेंसीज हैं, CBI है, ED है, ये अदानी जी पर रिसर्च क्यों नहीं कर रही हैं? ये अदानी जी को इंटेरोगेट क्यों नहीं कर रही हैं? ये सवाल उठता है। हिंदुस्तान का रेप्यूटेशन लाइन पे है, G20 हो रहा है, हम कहते हैं कि यहां पे लेवल प्लेइंग फील्ड है, हिंदुस्तान ट्रांसपेरेंट है, यहां पे भ्रष्टाचार नहीं है, और उन सबके सामने जब वो यहां आ रहे हैं उनके सामने ये उदाहरण है, $1 बिलियन यहां से जा रहा है, स्टॉक प्राइस इन्फ्लेट की जा रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर और एसेट्स खरीदे जा रहे हैं, जिसने इन्वेस्टिगेशन किया उसको अदानी जी ने मतलब अपनी कंपनी में नौकरी दे दी। तो ये हिंदुस्तान की इमेज को डैमेज कर रहा है और इसीलिए प्रधानमंत्री को एकदम एक्शन लेना चाहिए और कहना चाहिए कि हाँ, हम JPC लागू करेंगे, JPC इसको इन्वेस्टिगेट करेगी और फुल स्केल इन्वेस्टिगेशन होगा अदानी जी का। थैंक यू। एक चिल्लाइए मत प्लीज, चिल्लाइए मत, मैं आऊंगा, चिल्लाइए मत। अरे संजीव, मैंने संजीव को बुलाया, प्लीज आपका टर्न आएगा, आप इंतजार कीजिए।
I mean, what is amazing to me is that the gentleman who has done the investigation, right, he is today an employee of Mr. Adani. What does that tell you about the nature of investigation that the gentleman did? Right. So it is pretty clear that that no investigation took place. And the only reason no investigation took place is because the Prime Minister didn't want an investigation to take place. Mr. Adani cannot stop an investigation. The Prime Minister can. With regards to the India Alliance, this is a national issue. This is not an issue of any one party. This is a national issue. This is an issue that affects India's reputation, right? Especially because now there is the G20 taking place, and India's reputation and the Prime Minister's reputation is on the line. There are 20 guests coming, and right in front of them, two of the biggest financial dailies in the world have said that the Prime Minister is involved with Mr. Adani. नहीं, इशू एक ही है. इशू ये है कि आज हिंदुस्तान में कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है. अदानी जी हैं, वो हिंदुस्तान के कोई भी एसेट को खरीद सकते हैं, चाहे वो धारावी हो, मुंबई एयरपोर्ट हो, सीमेंट कंपनी हो, डिफेंस कंपनी हो. मैंने अपने भाषण में कहा था, प्रधानमंत्री फॉरेन टूर पे जाते हैं, अदानी जी उनके साथ जाते थे, उसके एकदम बाद उनको, अदानी जी को बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिल जाते हैं. तो सवाल लेवल प्लेइंग फील्ड का है. सिर्फ एक व्यक्ति को प्रधानमंत्री इस प्रकार से क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हैं, और एक व्यक्ति हिंदुस्तान के सब एसेट खरीद रहा है, और क्लियरली उस व्यक्ति ने कुछ गलत तो किया है. $1 बिलियन यहां से गए हैं, किसका पैसा है प्रधानमंत्री को पता लगाना चाहिए किसका है, और देश को यह पता चलना चाहिए है किसका पैसा. थैंक यू ब्रदर. नहीं, देखिए, हमने ये रेज किया है क्योंकि यहां पे G20 हो रहा है और हिंदुस्तान की रेप्यूटेशन की बात है, ठीक है. और ये बिल्कुल क्लैरिटी से बोला है इन्होंने. ये कह रहे हैं कि इनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, इनके पास ईमेल्स हैं, $1 बिलियन यहां से गया है और वापस आया है, उसके माध्यम से शेयर प्राइस बढ़ाई गई है, और उस शेयर प्राइस के बढ़ाने से हिंदुस्तान के एसेट्स खरीदे गए. तो मैं तो इसको रोज उठा रहा हूं, जब भी चांस मिलता है मैं इसको उठाता हूं, और हम उठाते जाएंगे. यस मैम. Maybe I think it's an indicator of a little panic. Same type of panic that happened when I spoke in Parliament House. Panic that suddenly made them revoke my Parliament membership. So I think it is panic because these matters are very close to the Prime Minister. And whenever you touch the Adani matter, the Prime Minister gets very uncomfortable and very nervous. Yes, Suryavanshi ji. One minute. I don't think there's any difference in opinion. We are very clear. A JPC should be called, and this matter needs to be investigated.
this is a matter of India's reputation, India's global reputation. It should be investigated. Rahul ji, Adani group ki taraf se dalil di gayi hai. Rahul ji, yahan. Adani, Rahul ji, idhar. Rahul, aapke left taraf. Rahul ji. एक सवाल, एक समय. हाँ जी. देखिए, मैं दोहरा रहा हूं कि ये हिंदुस्तान के रेप्यूटेशन का मामला है. ठीक है, हमारे सामने G20 है, यहां पे दुनिया के लीडर्स आ रहे हैं और यहां पे प्रधानमंत्री पे डायरेक्टली सवाल उठाया गया है. एंड प्राइम मिनिस्टर शुड कम क्लीन. प्राइम मिनिस्टर शुड से यस, आई अनाउंस अ JPC, आई अनाउंस एन इन्वेस्टिगेशन इनटू मिस्टर अदानी, आई अनाउंस एन इन्वेस्टिगेशन इनटू दिस, क्या नाम है उसका, चाइनीज वाले का, चैंग चुंग लिंग. I announce an investigation into this Chang Chung Ling man and also into this Nasser Ali Shaban Ali man. Right? So this is the duty of the Prime Minister. Shukriya. Aap log sab chai ke liye aamantrit hai. Thank you very much. खरी बातमी, परखड सत्य, पाहत रहा राजमुद्रा न्यूज लाइव.